वेलकम टू माय चैनल। आज हम शेयर करेंगे हलीम का काढ़ा, जो कि सर्दी ज़ुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने एक पतीली ली हुई है, गैस को हमने ऑन किया हुआ है और गैस हमारा स्लो फ्लेम पे है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1.5 टेबल स्पून घी, घी मेल्ट होने पर हम इसमें ऐड करेंगे हलीम, जो कि हमने 1/4 कप यानी पाव कप हलीम ली हुई है। हलीम जो कि इस तरह से होती है। ऐड करने के बाद हम इसे स्लो फ्लेम पे ही भूनना है। आधे मिनट तक हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है। हलीम को अच्छी तरह से भून लेने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे 1 गिलास पानी। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे बॉईल लेंगे। बॉईल आने पर इसमें और 1 गिलास पानी ऐड करेंगे और अच्छी तरह से पका लेंगे। हलीम हमारी पक चुकी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 1/4 कप यानी पाव कप ही गुड़ ऐड करेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे और एक बॉईल लेंगे। हलीम को हमारे बॉईल आ चुका है। हलीम भी अच्छी तरह से पक चुकी है। पकने के बाद इस तरह से होती है। हलीम पकने के बाद इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 इलायची का पाउडर। साथ ही ऐड करेंगे 1 पिंच नमक और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे 1 से 2 मिनट और स्लो फ्लेम पे अच्छी तरह से पका लेंगे। हलीम हमारी पक चुकी है। गैस को हम ऑफ़ करेंगे क्योंकि हमने इसमें गुड़ डाला हुआ है। अगर हम बॉयल में दूध डाल देंगे तो दूध हमारा फट जाएगा। गैस को ऑफ़ करके हम दूध डालेंगे। इसमें हम गरम दूध ऐड करेंगे। 1 कप हमने गरम दूध ऐड किया। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। हलीम का काढ़ा हमारा रेडी है। सर्दी ज़ुकाम में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अगर आपको हमारी हलीम की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। थैंक यू।